सबसे पहले तो ये देखें कि कैम पिन जो है पूरी बज रही है, ठीक है। ये आगे पीछे हो रहा है। कैम गरारी और रॉकर डालने से पहले ये छोटी सी सेटिंग लाजमी कर लें। 5,000 रुपये तक बचाएं और इंजन की लहर भी बढ़ाएं। मैग्नेट निकालेंगे, बाहर प्लेट निकालेंगे, बैलेंसर खोलेंगे, इसको चेक करेंगे और इसकी ये वाली चाल भी बंद करेंगे और कैम पिन की भी चाल इसकी बंद कर देंगे ताकि साउंड हमारा परफेक्ट हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने तमाम दोस्तों को यूट्यूब चैनल बाबर ऑटो में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, ये आप देख सकते हैं हमारे पास एक यूनिक 125 2018 मॉडल मौजूद है। इसका जो बेसिकली मसला है कि पूरी बाइक तैयार कर दी है हमने, लेकिन तैयार करने के बाद जब हमने बाइक को स्टार्ट किया है, इंजन इसका बेसिकली बिल्कुल सेट था, इंजन के अंदर कोई भी काम नहीं था। लेकिन जब बाइक स्टार्ट करने के बाद कुछ टाइम चलने के बाद अभी आई है टेबलेट वगैरह, इसके थोड़ी सेटिंग वेटिंग नट बोल्ट वगैरह जैसे सारे टाइट होते हैं वो हमने टाइट किया है, लेकिन इसका जो साउंड जो है वो इसका चेंज हो रहा है। लेकिन इस बाइक का जो साउंड है वो क्यों चेंज हो रहा है, क्या वजह है, इसको भी चेक करेंगे। अभी हमने मैग्नेट को इसका खोला है, टॉप कवर भी खोला था, टेबलेट वगैरह चेक किए, लेकिन टेबलेट वगैरह इसके सेट हैं। अभी स्टार्ट करके आपको चेक कराते हैं कि इसके अंदर धधराहट भी बहुत है और वो क्या फॉल्ट है। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले, बिस्मिल्लाह। बाइक हमने स्टार्ट कर दी है। अच्छा दोस्तों, ये सबसे पहले तो ये देखें कि कैम पिन जो है पूरी बज रही है, ठीक है। तो यहाँ जो है जाम करेंगे तो साउंड इसका बिल्कुल बेहतरीन हो जाएगा। जैसे इसको हम छोड़ेंगे तो इसका साउंड जो है वो चेंज हो गया। अच्छा, और सबसे जो ज़रूरी बात यह है कि इसकी इंजन के ऊपर जैसे हम फुटरेस्ट पे पैर रखते हैं तो यहाँ धड़क दे रहा है। फुटरेस्ट के ऊपर पैर रखने से इंजन जो है वो धड़क दे रहा है। और यहाँ आप देखें गौर से तो मैग्नेट जो है ये भी आगे और पीछे की साइड पे चल रहा है। मैग्नेट आगे ऊपर आगे पीछे हो रहा है, ये आप देखें। ये देखें मैग्नेट भी जो है वो आगे पीछे हो रहा है। इसकी वजह क्या है, और ये देखें क्या अब आपको वाज़ेह नज़र आ रहा होगा। ठीक है, अब बाइक को बंद करेंगे, गाड़ी को बंद करके बाइक को फिर आपको बताते हैं कि इसके अंदर जो मेन फॉल्ट है वो क्या है। क्योंकि ये मैग्नेट जो है ये देखें ये पूरा वाइब्रेशन कर रहा है, ठीक है। इसका जो बेसिकली दोस्तों फॉल्ट है अभी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको टॉप पे लाएंगे। अब यहाँ आप चेक करें तो मैग्नेट जो है इसका जो दोस्तों बैलेंसर है वो काम नहीं कर रहा। अभी ये बाहर हमने हाथ से खींचा इसको और ऐसे हाथ से ये अंदर चले जाएगा, ये अंदर चला गया, ठीक है। अब इसको जो है अब मैं यहाँ से चेक करा देता हूँ कि हाथ से खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये देखिएगा ये बाहर आ गया और ये अंदर चला गया। इसमें आवाज़ भी जो है हल्की सी आएगी। अब यहाँ आप देखें तो ये मैग्नेट जो है पूरा आगे पीछे हो रहा है, ये देखें, ठीक है, ये आगे पीछे हो रहा है, ठीक है। जबकि ये ऐसे नहीं होता, ये पीछे चला गया, ये आगे आ गया, ये ऐसा होता नहीं है। इसको पेचकस से जो है ना हम चेक करेंगे, इसको बाहर खींचेंगे तो डायरेक्ट अंदर चले जाएगा। इसका जो है बैलेंसर बेसिकली दोस्तों ख़राब हो चुका है, या बैलेंसर इसका जो है ना वो नरम हो चुका है। मैग्नेट निकालेंगे, बाहर प्लेट निकालेंगे, बैलेंसर खोलेंगे, इसको चेक करेंगे और इसकी ये वाली चाल भी बंद करेंगे और कैम पिन की भी चाल इसकी बंद कर देंगे ताकि साउंड हमारा परफेक्ट हो जाए। ये दोस्तों बेसिकली बैलेंसर लगा हुआ है, इसको भी 8 की टीटामी से खोलेंगे। बाद औक़ात यहाँ पे 10 mm का बोर्ड लगा होता है और बाद औक़ात 8 mm का, लेकिन चूड़ी जो है वो 10 mm ही होती है। दोस्तों ये है बैलेंसर इसका कि बाद औक़ात कट जाए या इसके आगे से स्प्रिंग नरम हो जाए तो ये जो है काम इस तरीके से करता है। ये अभी जाम हुआ है, ठीक है। अभी ये जो है काम कर नहीं रहा। चेक करेंगे कि ये जो है इसके स्प्रिंग निकाल के चेक करेंगे, स्प्रिंग निकाल के चेक करेंगे। अगर स्प्रिंग इसका ख़राब है तो पूरा बैलेंसर चेंज करेंगे।
स्प्रिंग निकाल के दोस्तों इसका चेक करेंगे। अगर स्प्रिंग ख़राब है तो पूरा बैलेंसर चेंज करेंगे, और स्प्रिंग नरम हो गया है तो फिर स्प्रिंग को थोड़ा सा हार्ड कर देंगे। तो दोस्तों स्प्रिंग इसका बिल्कुल ठीक है। ये जो बोगली है दोस्तों इसकी आगे वाली, अगर ये भी कट जाए तो फिर जो है वो काम नहीं करेगा। तो ये इसकी बोगली बिल्कुल सेट है, टक्कर भी बिल्कुल सेट है इसकी। तो स्प्रिंग हार्ड करके इसको वापसी लगाएंगे। तो दोस्तों इसका बैलेंसर भी बिल्कुल ठीक है, स्प्रिंग भी बिल्कुल ठीक है। तो इसका स्प्रिंग जो है और मज़ीद हार्ड करेंगे तो और ख़राब हो जाएगा, इसका टेंशनर ख़त्म हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, हैंडल जो होता है फाक बाइक का, इसकी एक गोली लेंगे, फाक की गोली एक लेंगे, और गोली को इसके बैलेंसर के नीचे पहले रखेंगे, इस तरीके से बिठाएंगे, और इसके ऊपर स्प्रिंग डालेंगे ऐसे, और इसके ऊपर इसकी जो बोगली है वो लगा देंगे। अब जो है ये देखें ये बाहर आ चुका है। अब इसमें देखें कितनी गुंजाइश जो है वो बाहर आ गई है। अब इसको फिट करेंगे और ये चेक भी करेंगे कि ये काम कर रहा है या नहीं कर रहा। दोस्तों ये लगाने के बाद ये देख सकते हैं कि ये अब ये बैलेंसर जो है ये काम कर रहा है, ठीक है। अब ये ऊपर से जो है काम करने लग रहा है, ठीक है। इस तरीके से अब इसको जो है इसकी टक्कर सामने रखेंगे, रखने के बाद इसको इस तरीके से फिट करेंगे। हथौड़ी और टामी की मदद से पहले बिठा देंगे अंदर, फिर बैलेंसर का बोर्ड लगाएंगे और इसको इस तरीके से टाइट कर देंगे। इसको भी टाइट करते रहेंगे और इसको बैलेंसर को भी बिठाते रहेंगे। इसको अच्छी तरीके से बिठाने के बाद बोल्ट जो है दोस्तों वो भी टाइट कर देंगे, और फिर इसको अच्छी तरीके से चोट मार के चेक कर लेंगे, तसल्ली कर लेंगे कि ये पूरा जो है बैठ चुका है। अब हमारा जो वेट है ये बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। अब जो हमारी ये पिन की जो लूजिंग है, इसको जो है ये बुश जो है दोस्तों हल्का सा लूज़ है, इसके दोस्तों हल्का हल्का साइडों पे इसको पंच करेंगे ताकि पिन की जो चाल है वो हल्की सी बंद हो जाएगी। इसको एहतियात के साथ स्पोर्ट मारेंगे, कोई भी 4 मुंह का पेचकस या नोक वाला पेचकस लेकर अब ये जाम हो चुका है। अब इसको मुकम्मल को फिट करेंगे, मैग्नेट लगाएंगे, मैग्नेट प्लेट वगैरह लगा के इसको स्टार्ट करके अब चेक कर दें। अब दोस्तों इसको हम चेक करेंगे, इसके ऊपर हाथ भी मार के चेक करेंगे कि अब इसके अंदर कोई भी किसी भी किस्म की आवाज़ नहीं है। बाहर खींच के फिर हाथ भी मार के चेक करेंगे, बिल्कुल परफेक्ट हो गया, ज़रा भी नहीं हिला। अब बाइक को स्टार्ट करेंगे, उसका साउंड चेक करेंगे। जी दोस्तों ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह से साउंड हमारा कैसा हो गया है, बिल्कुल 0-0 साउंड हो गया है। और अब मैग्नेट भी जो है बिल्कुल एक्यूरेट चल रहा है, अब इसका देखें, और साउंड भी हमारा बिल्कुल 0-0 हो गया है। तो दोस्तों इस आप बाइक को बंद करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से जो है अगर बाइक के टेबल वगैरह सेट हैं तो ये बैलेंसर को आप लाजमी चेक करें। बैलेंसर अक्सर कट भी जाता है, नरम भी पड़ जाता है, और जिसकी वजह से मैग्नेट और वेट जो है वो भी आगे पीछे होता है, जिसकी वजह से बैलेंसर जो है वो काम नहीं कर रहा होता, जिसकी वजह से धड़क और धड़धड़ाहट भी आती है, और केम की तरह एक आवाज़ भी आ रही होती है, किरकिराहट भी आ रही होती है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।